A very good morning to all students. Once again we are coming to introduce a new topic of class 12th accountancy. In the last video we already discussed a very important topic of this chapter, that is the kinds of a company. You know very well there are basically three kinds of the company. The first one is a unlimited company, number second is a company limited by guarantee, and number third is company limited by share. And we already discussed in the last few videos, that is what is unlimited company and what is company limited by guarantee, as well as we discussed the two important types of the company limited by share, that is a private company and public company, and what are the difference between the private company and public company. We already discussed in the last videos. Today we will move to the third and new type of the company, that is a one person company. According to Companies Act 2013, we can see the Companies Act 2013 generate a new types of the company, that is a one person company. One person company is an example, is a very popular and very youngest type of the company. According to this company, only one person can create a company. You can see that private company ho chahe public company ho, we have at least 7 member in the public company, and for the private company we have at least 2 member. But for the one person company, only one person can make a company. So that's why one person company is a new type of the company incorporated and become effective under the Companies Act 2013. So now we will move to the introduction part of the one person company. What is one person company and what are the requirements of for creating a one person company? Let's we discuss it. One person company, what are the requirements for the one person company? One person company is also known as the OPC as a short form. So for the OPC, only a natural person who is an Indian citizen and a citizen in India shall be eligible to incorporate OPC. Yani one person company banane ke liye natural person hona zaruri hai, jo India ka citizen ho aur India ka resident ho. Dono citizen means use India ki citizenship mili ho, aur resident of India ka matlab wo India ka rehne wala. No person shall be eligible to incorporate more than one APC or become nominee in more than one such company. यानी कोई भी बंदा एक से अधिक OPC ना तो incorporate कर सकता है, ना ही कोई एक से ज़्यादा OPC का nominee बन सकता है. Suppose मैंने कोई OPC incorporate किया तो मैं कोई दूसरा one person company make नहीं कर सकता, या मेरे नाम पे, या मैं as a nominee किसी one person company का nominee हूँ तो मैं फिर किसी दूसरी कंपनी की या ओपीसी का नॉमिनी नहीं बन सकता. ओपीसी टू कंपलसरी कन्वर्ट इनटू द पब्लिक और प्राइवेट कंपनी इन सर्टेन केसेस. ये भी एक रूल है कि ओपीसी, कुछ सिचुएशन ऐसी होती हैं जहाँ पे वन पर्सन कंपनी प्राइवेट कंपनी एंड पब्लिक कंपनी में कन्वर्ट हो सकती है. वेदर पेड अप कैपिटल ऑफ एन ओपीसी एक्सीड 50 लाख रुपीज़, यानी जब किसी वन पर्सन कंपनी का जो शेयर कैपिटल है वो 50 लाख रुपये से ज़्यादा हो जाएगा, या फिर इट्स एनुअल एवरेज टर्नओवर ड्यूरिंग द रिलेवेंट पीरियड एक्सीड 2 करोड़ रुपीज़. जैसे कभी की भी किसी प्रीवियस ईयर का, सपोज़ मैंने कि कोई वन पर्सन कंपनी ओपन किया और जिसका लास्ट ईयर टर्नओवर में सेल्स 2 करोड़ रुपये से ज़्यादा हो गया, तो वहाँ मुझे अगले साल फॉर द नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए मुझे अपने OPC को कन्वर्ट करना पड़ेगा पब्लिक कंपनी या फिर प्राइवेट कंपनी में. सो वन पर्सन कंपनी हम इनकॉर्पोरेट करते हैं जिसमें एक बंदा भी कंपनी को क्रिएट कर सकता है, बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स इज दैट कि ओपीसी प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी में चेंज हो सकती है जब इसकी शेयर कैपिटल इंक्रीज हो जाए. सपोज किसी भी वन पर्सन कंपनी की शेयर कैपिटल जो है 50 लाख रुपए से ज़्यादा हो जाए, या फिर इसका एवरेज एनुअल टर्नओवर जो है वो लास्ट ईयर 2 करोड़ रुपये से ज़्यादा होगा, तो उसे नेक्स्ट ईयर अपने कंपनी को फिर पब्लिक और प्राइवेट कंपनी में रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा. एंड द ऊपर एक टर्म आया था द रेजिडेंट ऑफ इंडिया. क्या मतलब है रेजिडेंट इंडिया, क्योंकि सिटीजनशिप का मतलब यू नो वेरी वेल कि जब हमें किसी देश का आधार कार्ड मिल जाता है बेसिकली, तो उसे हम उस देश का सिटीजनशिप मान लेते हैं कि उसे उस देश की सिटीजनशिप मिल गई.
रेस्टेंट इंडिया कब माना जाएगा किसी बंदे का? तो द टर्म रेस्टेंट इंडिया मीन्स अ पर्सन हु हैज स्टेड इन इंडिया फॉर अ पीरियड ऑफ नॉट लेस देन 182 डेज इमीडिएटली प्रसीडिंग वन कैलेंडर ईयर. सपोज मैं प्रीवियस ईयर इंडिया में 182 डेज यानी आधा साल लगभग, क्योंकि यू नो वेरी वेल एक साल में 365 दिन होते हैं, तो 365 का हाफ दैट इज 182 अप्रॉक्स 181.5 आएगा, तो जिसे अप्रॉक्सीमेटली 182 कर दिया गया है, सॉरी 182.5 आएगा जिसे अप्रॉक्सीमेटली कर दिया गया 182 डेज अगर हम रहते हैं एक कैलेंडर ईयर में. कैलेंडर ईयर का मतलब होता है जनरली, कैलेंडर ईयर का मतलब यहाँ पे होता है 1 जनवरी टू 31 दिसंबर, और फाइनेंशियल ईयर भी हम ले सकते हैं 1 अप्रैल टू 31 मार्च. तो अगर हम लास्ट फाइनेंशियल ईयर हो चाहे कैलेंडर ईयर हो, अगर हम इंडिया में 182 दिन से कम रहते हैं तो वो रेजिडेंट ऑफ इंडिया नहीं कहलाता. जब हम उसमें 182 दिन से ज़्यादा रहते हैं तो हम उस देश के रेजिडेंट माने जाते हैं, स्पेशली फॉर द इंडिया. अदर अलग अलग देशों के लिए अलग ये रूल बनाया गया है. तो यू कैन सी डेट कि कौन बना सकता है वन पर्सन कंपनी. एक नेचुरल पर्सन बना सकता है, नेचुरल आर्टिफिशियल पर्सन नहीं, नेचुरल पर्सन कैन क्रिएट अ वन पर्सन कंपनी. सेकेंड थिंग्स कि वन पर्सन कंपनी के लिए जो नेचुरल पर्सन होगा वो इंडियन सिटीजनशिप होगा, उसके पास सिटीजनशिप मिली होगी, और दूसरा वो इंडिया का रेजिडेंट होगा. इंडिया का रेजिडेंट मतलब प्रीवियस ईयर में वो इंडिया में कम से कम 182 दिन रहा हो. द लीगल कंप्लाइंसेज आर सिमिलर फॉर वन पर्सन कंपनीज एज इन अदर कंपनीज, यानी जो लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं, रूल्स एंड रेगुलेशन है, वो वही हैं जैसे बाकी कंपनीज के रूल्स एंड रेगुलेशन बताए गए हैं. द नेक्स्ट टॉपिक इज मिनिमम पेड अप कैपिटल, यानी वन पर्सन कंपनी क्रिएट करने के लिए आपके पास कितनी मिनिमम पेड अप कैपिटल होनी चाहिए, उसके बारे में क्या दिया है. द मिनिमम पेड अप कैपिटल शुड बी 1 लाख, यानी एक वन पर्सन कंपनी क्रिएट करने के लिए आपके पास कम से कम 1 लाख रुपए की पेड अप कैपिटल होनी चाहिए. नेक्स्ट इज पर्पस, इट कैन बी फॉर्म फॉर द बिजनेस एज वेल एज चैरिटेबल पर्पस, यानी वन पर्सन कंपनी आप बिजनेस पर्पस के लिए भी क्रिएट कर सकते हो और चैरिटेबल पर्पस के लिए भी क्रिएट कर सकते हो. एंड नेक्स्ट इज अ मेंबर, कितने मेंबर हो सकते हैं. तो ओनली अ नेचुरल पर्सन हु इज अ सिटीजन ऑफ इंडिया एंड रेजिडेंट ऑफ इंडिया कैन बी मेंबर ऑफ वन पर्सन कंपनी. एक वन पर्सन कंपनी के मेंबर कितने हो सकते हैं, एक हो सकते हैं, और जो इंडिया का सिटीजनशिप हो जिसके पास, और वो इंडिया का रेजिडेंट भी होना चाहिए. एंड लगा है, और वर्ड यूज़ नहीं है. एंड मतलब दोनों चीज़ें अप्लाई होनी चाहिए. सपोज आई क्रिएट अ वन पर्सन कंपनी ओपीसी, सो आई एम ऑल्सो सिटीजन ऑफ इंडिया एज वेल एज अ रेजिडेंट ऑफ इंडिया. नंबर ऑफ डायरेक्टर्स की बात करें, सो देयर इज अ मिनिमम 1, यानी कम से कम एक मेंबर होना चाहिए, और मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स अपॉइंट हो सकते हैं. यानी फॉर द वन पर्सन कंपनी देयर इज अ मिनिमम 1 एंड मैक्सिमम 15 डायरेक्टर्स. व्हाट इज द एग्जेम्पशन, एग्जेम्पशन मतलब क्या क्या छूट मिली हुई है वन पर्सन कंपनी के लिए. नो नीड इन टू कॉल AGM, AGM मीन्स एनुअल जनरल मीटिंग. एनुअल जनरल मीटिंग्स हमें ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत नहीं होती. नोटिस फॉर जनरल मीटिंग के लिए कोई नोटिस देने की ज़रूरत नहीं होती. कोरम फॉर मीटिंग, मीटिंग के लिए कोरम होता है जनरली, यू नो वेरी वेल. जब आप प्राइवेट कंपनी में पब्लिक कंपनी में पढ़ेंगे तो कम से कम इतने मेंबर होने चाहिए तभी मीटिंग्स का कोरम पूरा होता है. जैसे 100 मेंबर हैं और मैंने सिर्फ 50 मेंबर को बुला के मीटिंग करा ली, कोई डिसीजन ले लिया, तो ये वैलिड होगा? नहीं, फॉर द पब्लिक कंपनी एंड प्राइवेट कंपनी. बट फॉर द वन पर्सन कंपनी के लिए मीटिंग के लिए कोई कोरम नहीं होता क्योंकि छोटी कंपनीज हैं इसीलिए. Not required to prepare a cash flow statement, यानी वन पर्सन कंपनी को जो बाकी स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट एंड लॉस, बैलेंस शीट बनाना तो कंपलसरी होता है, बट कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना ज़रूरी नहीं होता. एंड देयर इज अ वन फ्यू इंपॉर्टेंट गिवन योर बुक, सो प्लीज़ स्टडी इट. कुछ इसके फ़ायदे हैं एंड बाकी सारी डिटेल्स आपके बुक में दी हुई है कि वॉट आर द एडवांटेज ऑफ द वन पर्सन कंपनी एंड वॉट आर द disadvantage of the one person company. So these things please study in it from your book and ask me the questions. And the important part is that ki one person company can convert into the private company and public company with a certain rule which are already discussed in the in this video. Maine is videos mein ye bhi bata diya hai ki one person company public company and private company mein bhi convert ho sakti hai, uske liye kuch rules hain. So now we will move to the next topic of this chapter, that is a very important part of this chapter, that is a share. You know very well, generally the companies arrange their money from the shares. And what are the shares? The company's capital divided into small parts. The company's capital divided into small parts, and these parts are known as the shares. And money received on the share is known as the share capital.
सो एक बार मैं फिर से डिवाइड फिर से मैं आपको रिपीट करता हूँ, व्हाट इज़ द इजी डेफिनेशन ऑफ द शेयर. द कंपनी इज कैपिटल, सपोज वन कंपनी की कैपिटल 1 लाख रुपए, इट विल बी डिवाइड इन टू स्मॉल पार्ट्स, उसको छोटे छोटे पार्ट्स में बांट कर देते हैं, जैसे 100 रुपए के पार्ट्स में बांटते हैं. द हाउ मेनी शेयर ऑफ द कंपनीज, सो 1 लाख डिवाइडेड बाई 100, डैट इज अ 1000. सो कंपनी हैव अ 1000 शेयर, 1 शेयर इज रुपीज 100, सो द टोटल कैपिटल ऑफ द कंपनी इज 1 लाख. सो द कंपनीज कैपिटल डिवाइडेड टू द स्मॉल पार्ट एंड दीज पार्ट इज नोन एज द शेयर्स. एंड वॉट आर द डेफिनेशन ऑफ द शेयर अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट, सो लेट्स वी डिस्कस इट. अकॉर्डिंग टू सेक्शन 2 सबसेक्शन 84 ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013 हैज डिफाइंड शेयर मीन्स अ शेयर इन द शेयर कैपिटल ऑफ अ कंपनीज एंड इंक्लूड स्टॉक. यानी कि कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग एक सीधी डेफिनेशन गिवेन है, वो है शेयर मीन्स शेयर इन शेयर कैपिटल, मीन्स शेयर कैपिटल में शेयर मीन्स पार्ट्स कर देना, जो मैं आपको डेफिनेशन बता रहा था उसी से मिलता जुलती डेफिनेशन गिवन है. इसमें स्टॉक भी इंक्लूड होता है. एंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टॉक, मैंने आपको बताया हुआ है कि द बंडल ऑफ द शेयर इज नोन एज अ स्टॉक. जैसे सपोज 1 शेयर 100 रुपये का है, तो मैंने कंपनी ने 10 शेयर्स का बंडल बना दिया. यानी एक शेयर वो कंपनी बेचेगी नहीं, कम से कम अगर आपको कंपनी का शेयर खरीदना है तो 10 शेयर खरीदने पड़ेंगे. यानी कंपनी में कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा, 1000 रुपीज. तो कंपनी के स्टॉक कितने के हो गए, 1000. तो शेयर मीन्स द वेरी यूनिट प्राइस ऑफ द यूनिट पार्ट ऑफ द शेयर कैपिटल, सो विच इज नोन एज शेयर. एंड द स्टॉक मीन्स द बंडल ऑफ द शेयर विल बी नोन एज द स्टॉक. अ कंपनी में डिवाइड इट्स शेयर्स कैपिटल इन टू द शेयर्स ऑफ रुपीज 1, 10, 50 और 100 और एनी सुटेबल अमाउंट. आप कंपनी क्या कर देती है, अपनी कैपिटल को छोटे छोटे टुकड़ों में बांट सकती है, जैसे 1 रुपये के शेयर में बांट दिए, 10 रुपये का शेयर. ये शेयर की फेस वैल्यू है, द फेस वैल्यू ऑफ द शेयर. एंड जब उस फेस वैल्यू डिसाइड करती है शेयर की, तो उसके नंबर ऑफ शेयर्स कैलकुलेट हो जाती है. जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि सपोज कंपनी की शेयर कैपिटल है 1 लाख रुपए, यानी कंपनी की टोटल कैपिटल है 1 लाख रुपए, और एक शेयर वो अपने में कितना बेचना चाहती है, 1 रुपए में सपोज. तो हाउ मेनी शेयर्स ऑफ द कंपनी, 1 लाख. 10 रुपीज में डिवाइड करना चाहती है तो 10,000. 50 में डिवाइड करना चाहती है तो 5,000, सॉरी 20,000. एंड 100 में डिवाइड करना चाहती है तो कितना हो जाएगा, 1000. एंड एनी सुटेबल अमाउंट, मान लो 500 में डिवाइड करना चाहती है तो यस 2000. सो इफ यू आर टॉकिंग अबाउट दी 500 में अगर डिवाइड करना चाहती है तो वो हो जाएगा उसका, 500 में डिवाइड करना चाहती है 1 लाख डिवाइडेड बाई 5, दैट इज 200. सो द कंपनीज कैपिटल is known as when divided the company's capital into the small part, which is known as a share. So the ideal definition of the share, a share is a company's one of the unit into which the total capital of the company is divided. Means share, company ka jo share hota hai, wo company ki total capital ko jo hum divide karte hai, to uska ek unit part nikal ke aata hai. Unit means ek hissa, which is known as a share. So I want to express myself ki the ideal definition of the share to understand for you to learn for you, that is a company's capital divided into the small parts and these part is known as the share. And what is the definition of the stock, the bundle of the share is known as the stocks. And what are the important term related to the share, the first one is there are movable property and are transferable in the manner provided by the article of association. यानी शेयर जो है वो एक मूवेबल प्रॉपर्टी है. यानी अगर मैंने कोई किसी कंपनी का शेयर खरीदा है तो फिर वो शेयर आपके पास भी जा सकता है अगर मैं बेच दूँ, लेकिन इट इज़ डिपेंड ऑन द आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन ऑफ द कंपनी. कंपनी अपना एक आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन प्रिपेयर करती है, उसमें ये डिसाइड करती है कि वो अपने कंपनी के शेयर को मूवेबल बनाना चाहती है या नहीं बनाना चाहती है. जनरली यू नो वेरी वेल प्राइवेट कंपनी के केसेस में एक्सेप्टेबल नहीं होता. इन केस ऑफ द प्राइवेट कंपनी वी कैन नॉट ट्रांसफर दी शेयर, बट इन द पब्लिक कंपनी वी कैन ट्रांसफर दी शेयर्स. इन फैक्ट अ शेयर इज एन इंटरेस्ट ऑफ द शेयर होल्डर इन द कंपनी मेजर्ड इन द टर्म्स ऑफ मनी फॉर द पर्पज ऑफ द लाइबिलिटी इन द फर्स्ट प्लेस एंड द इंटरेस्ट इन द सेकेंड प्लेस. जनरली कंपनी शेयर का निर्माण क्यों करती है, क्यों क्रिएट करती है, ताकि वो ये मेजर कर सके कि उसके ऊपर कितनी लाइबिलिटी है. पहली बार सपोज कंपनी ये डिसाइड करती है कि उसके पास कितने लोगों की लाइबिलिटी है. सपोज कंपनी की 1 लाख रुपए की कैपिटल है और उसने अपना शेयर कितने में डिवाइड किया, 100 रुपीज़ में, तो कंपनी के नंबर ऑफ शेयर कितने हो गए, 1000. अब 1000 शेयर होल्डर्स अगर शेयर लेते हैं
तो उसके ऊपर ये तो है कि भाई 1000 शेयर होल्डर्स हैं उसके पास, उन्होंने 1000 शेयर होल्डर से पैसा लिया है। एंड सेकेंड, कितने लोगों को उसे इंटरेस्ट देना है, 1000 लोगों को इंटरेस्ट देना है। सो शेयर इज़ अ वेरी हेल्पफुल पार्ट फॉर द कंपनी टू डिटरमाइन द नंबर ऑफ द शेयर होल्डर इन द कंपनी इन टर्म्स ऑफ द लाइबिलिटी एंड इन टर्म्स ऑफ द कैलकुलेशन ऑफ द इंटरेस्ट फॉर द कंपनी। एंड यू नो अ शेयर इज़ अ राइट ऑफ द कंपनी कैरिंग विद सर्टेन राइट्स एंड लाइबिलिटी वाइल द कंपनी इज अ गोइंग कंसर्न। यानी जब कंपनी गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट में बिलीव करती है तो यू नो वेरी वेल कंपनी के जो भी शेयर लोग खरीदते हैं उसमें कुछ उनके राइट्स आती हैं, कुछ लाइबिलिटीज आती हैं। राइट्स मीन्स कि वो शेयर खरीदने से उनको एक रेट ऑफ डिविडेंड भी मिलेगा, और लाइबिलिटीज़ ये हैं कि कंपनी उनके पैसे को यूज़ कर सकती है और अनपेड अमाउंट को डिमांड भी कर सकती है। सो इन सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन के बाद वी कैन टेक द वन डेफिनेशन गिवन बाय द फेमस राइटर, दैट इज़ द जस्टिस फेयरवेल, वेरी फेमस अकाउंटेंट। सो अ शेयर इज़ द इंटरेस्ट ऑफ द शेयर होल्डर इन द कंपनी मेजर्ड बाई अ सम ऑफ मनी फॉर द पर्पज ऑफ द लाइबिलिटी इन द फर्स्ट प्लेस एंड द इंटरेस्ट इन द सेकेंड, बट ऑल्सो कंसिस्टिंग ऑफ अ म्यूचुअल कन्वीनियंस इंटर्ड इंटू बाई ऑल द शेयर होल्डर इन टर्म्स ऑफ द एक्ट एंड द आर्टिकल्स। एंड वॉट इज द स्टॉक्स, मैंने पहले भी बताया स्टॉक्स, स्टॉक इज अ सेट ऑफ सीरीज बट टूगेदर इन अ बंडल एक्सप्रेस्ड इन द टर्म ऑफ मनी। यानी एक शेयर का जो सेट है, शेयर का जो बंडल है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टॉक बोलते हैं। इफ आर्टिकल्स ऑफ द कंपनी प्रोवाइड द फुल्ली पेड ऑफ शेयर में बी कन्वर्ट इन टू स्टॉक, शेयर में बी पार्शली पेड वेयर इज द स्टॉक इज ऑलवेज फुल्ली पेड, शेयर्स हैव डिस्टिंक्टिव नेचर वेयर द स्टॉक हैज नो नंबर। मीन्स अगर हम बात करें तो स्टॉक जो होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, सेट ऑफ शेयर, बंडल ऑफ द शेयर एंड जिसे हम मनी में एक्सप्रेस कर सकते हैं। और ये स्टॉक कंपनी तभी क्रिएट कर सकती है जब उसका आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन स्टॉक बनाने के लिए परमिशन दे। लेकिन एक बात याद रखना है, स्टॉक फुल्ली पेड होते हैं, यानी स्टॉक हम तभी क्रिएट कर सकते हैं जब वो शेयर के पैसे पूरे के पूरे मिल गए हों। सपोज़ कंपनी ने 1000 रुपीज़ के स्टॉक क्रिएट किया तो 1000 रुपीज़ टोटली कन्वर्ट, टोटली उसका पैसा मिल जाना चाहिए, टोटली पेड होनी चाहिए, फुल्ली पेड होनी चाहिए। बट शेयर के केस में ऐसा नहीं होता है। यू नो कि कंपनी क्या करती है, टाइम टू टाइम पैसा अरेंज करती है। जैसे अगर 10 रुपये का शेयर किसी शेयर होल्डर ने परचेस किया तो उसमें से 5 रुपये 6 रुपये वो डिमांड कर लेगी, वो बाकी पैसा कहेगी जब मुझे ज़रूरत होगा तब देगा। तो शेयर्स पे अनपेड अमाउंट होती है बट स्टॉक पे कभी अनपेड अमाउंट नहीं होती, ये बात ध्यान रखना है। सो वी डिस्कस द कॉन्सेप्ट ऑफ द शेयर, शेयर कैपिटल एंड स्टॉक। नाउ वी विल मूव टू द मीनिंग ऑफ द कैपिटल। सो द मीनिंग ऑफ द कैपिटल इज, अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट 2013 सेक्शन 2 सबसेक्शन 84, शेयर मीन अ शेयर इन अ शेयर कैपिटल ऑफ द कंपनीज एंड इंक्लूड स्टॉक। टोटल कंपनी, टोटल कैपिटल ऑफ द कंपनी इज डिवाइडेड टू द यूनिट ऑफ अ स्मॉल डिनोमिनेशन, वन ऑफ द यूनिट इन टू विच द कंपनी कैपिटल ऑफ द कंपनी इज डिवाइडेड इज कॉल्ड शेयर। देखिए मैंने जो डेफिनेशन दी उसी को थोड़ा सा इलेबरेट करके उसने डेफिनेशन आपको बताई है कि कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग शेयर का मतलब होता है कंपनी की शेयर कैपिटल का पार्ट, और जो टोटल कंपनी कैपिटल होती है कंपनी की उसको हम छोटे छोटे डिनोमिनेशन में डिवाइड करते हैं जिसमें हर एक यूनिट जो होता है कंपनी का शेयर कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल इन वन कंपनी इज अ टोटल कैपिटल ऑफ रुपीज़ 5 लाख। सपोज एक कंपनी में 5 लाख रुपये की कैपिटल है, सपोज उसकी टोटल कैपिटल कितनी है 5 लाख, और उस 5 लाख रुपीज़ में वो 1 रुपये का शेयर रखती है, तो हाउ मेनी शेयर इज कॉल्ड, दैट इज 50,000 यूनिट, दैट इज अ 50,000 शेयर्स। सो एक शेयर कितने का हो गया 10 रुपीज़, द 10 रुपीज़ इज अ फेस वैल्यू ऑफ द शेयर, एंड हाउ मेनी नंबर ऑफ शेयर इज 50,000, एंड ईच शेयर इज गिवन अ डिस्टिंक्ट नंबर ऑफ फॉर आइडेंटिफिकेशन। हर हर शेयर का आइडेंटिफिकेशन होता है कि 10 रुपये का एक शेयर है, 10 रुपये का एक शेयर है, तो हम एक एक शेयर को सेपरेटली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो आई होप शेयर कैपिटल इज अ वेरी ईजी टॉपिक फॉर यू। वॉट इज अ शेयर, कंपनीज कैपिटल डिवाइडेड इंटू स्मॉल पार्ट्स एंड दिस पार्ट इज नोन एज द शेयर। फॉर एग्जाम्पल टोटल कैपिटल इज 5 लाख, फेस वैल्यू ऑफ वन शेयर इज 10, द नंबर ऑफ शेयर इज 50,000। ओके सो नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन, सॉरी नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज द नेचर ऑफ शेयर।
The share of a company or movable property transferred in the manner provided by the article of association of the company, share of a company are treated as a goods under the Sale of Goods Act 1932. These can be bought, sold, hypocreted and bariquited. Means ये चीज़ें मैंने पहले ही बता चुकी हैं. शेयर एक मूवेबल प्रॉपर्टी होती है. आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन अगर अलाउ करता है तो एक जगह से दूसरे जगह पर हम शेयर को ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं. और अकॉर्डिंग टू सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1932 के अकॉर्डिंग हम कंपनी के शेयर्स को ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं और इस शेयर को गुड्स की तरह ट्रीट किया जाता है. गुड्स मीन्स सपोज वी परचेज अ वेजिटेबल फ्रॉम द मार्केट, सो ये हमारे लिए गुड्स है. सपोज वी परचेज अ एनीथिंग फॉर द सेल फॉर द क्रिएशन ऑफ गुड्स फॉर द क्रिएशन ऑफ द प्रोडक्ट, तो उसे हम लोग गुड्स ही कहते हैं. सपोज वी परचेज अ पेट्रोल फॉर प्रोवाइडिंग अ सर्विस, ट्रेवलिंग सर्विसेज, तो पेट्रोल हमारा क्या है, गुड्स कहलाता है अकॉर्डिंग टू सेल ऑफ गुड्स एक्ट 1930. तो शेयर भी सेल्स के क्राइटेरिया में आता है अगर हम उसका ट्रेडिंग करते हैं. इन द स्टॉक एक्सचेंज यू नो वेरी वेल, हम डिफरेंट कंपनीज के शेयर को खरीदते हैं बेचते हैं, तो जस्ट लाइक अ प्रोडक्ट है तभी तो खरीदते बेचते हैं, इसलिए हमें उसमें प्रोटेक्शन एक्ट भी लागू होता है. सो विदाउट टेकन एनी काइंड ऑफ डाउट्स, फ्यू द इम्पॉर्टेंट टर्म्स एंड नेचर ऑफ द शेयर इज मूवेबल प्रॉपर्टी, ट्रांसफरेबल इन द मैनर, एंड नंबर थ्री जस्ट लाइक अ गुड्स. एंड नेक्स्ट इज टाइप ऑफ द शेयर. यू कैन ऑलरेडी डिस्कस्ड and learn this topic in the class 11 business studies. There are basically two types of the share, you know very well. The first one is a preference share and number two the equity share. According to Companies Act 2013 section 43, a company can issue only two types of the share, the preference share and the equity share. What is a preference share? Preference share ka naam se hi clear ho raha hai, preference, jahan pe hum aapko preference milti hai. But equity share mein preference nahi milta. So it is very important to understand the concept preference share firstly, and thereafter we will move to the equity share. So how many types of the and classes of the share? There are basically two types and classes of the share, that is a preference share and equity share. So now we will discuss it in a brief manner. The first one, what is a preference share? Preference share is a preference share which enjoys the preferential rights. Preference share is a type of the share which enjoys preferential rights, यानी preferential वो share है जिसमें shareholders को कुछ preferential rights मिलते हैं. Number one, payment of dividend at a fixed rate during the lifetime of the company, यानी company जब तक चलेगी तब तक उसे एक fixed rate of dividend provide किया जाएगा. Dividend means the return on share, you know जब आप किसी company का share खरीदते हो तो share के बदले आपको क्या मिलता है, dividend. Dividend में dividend, you know what is the dividend, the profit on share. When you invest some money in the share, the company return annually, quarterly or half yearly the amount invested by shareholder. Suppose 10% 5% का वो आपको return देती है, like interest, you know जब हम debenture खरीदते हैं या किसी को loan देते हैं तो उसके बदले हमें कोई ना कोई interest मिलता है. As like it, when we purchase a preference share, the company provided अ फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड. ये बात याद रखिएगा, डिविडेंड का रेट फिक्स्ड होता है कि 10% मिलेगा कि 15% मिलेगा कि 7% मिलेगा. इट इज़ वेरी क्लियर बिफोर द इशूइंग ऑफ द प्रेफरेंस शेयर. नंबर टू, द रिटर्न ऑफ द कैपिटल ऑन वाइंडिंग अप ऑफ द कंपनी. ये भी याद रखिएगा कि कंपनी जब भी वाइंड अप करेगी, यानी कंपनी जब ख़त्म होगी, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को इक्विटी शेयर होल्डर से पहले पैसा वापस किया जाएगा. ओके, in addition to this, preference share may enjoy some more rights such as the right to share in excess profit when a specific dividend has been paid to equity shareholder. इनको कुछ rights से भी होते हैं कि जब company को बहुत ज़्यादा profit होता है तो इन्हें specific dividend extra मिलता है. जैसे कि suppose 1 crore रुपये का profit हो गया तो पहले हमने उसमें से interest दिया, फिर जो पैसा बचा उसमें से हमने preference share को जो उनको dividend देना था वो दे दिया, फिर equity share को जो देना था वो दे दिया. इतना ज़्यादा प्रॉफिट था कि इक्विटी शेयर होल्डर्स भी सेटिस्फाइड हो गए, प्रेफरेंस शेयर को अपना फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड भी मिल गया, डिवेंचर होल्डर्स को फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट में मिल गया, अभी पैसा बच गया. तो कुछ प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स होते हैं जिन्हें एक्स्ट्रा प्रॉफिट्स में भी एक्स्ट्रा पैसा मिलता है. एंड ऑल्सो द राइट टू रिसीव अ प्रीमियम एट द टाइम ऑफ रिडम्पशन. इनको ये भी इंजॉय मिलता है, ऐसा सर्विसेज मिलता है कि जब इनका रिडम्पशन होता है, रिडम्पशन मतलब जब इनका पैसा वापस किया जाता है ड्यूरिंग द लाइफ ऑफ द कंपनी,
जनरली जब कंपनी रहती है उस दौरान अगर शेयर को रिडेम्पशन कराती है, पे बैक करती है इनके पैसे को, तो उनको प्रीमियम भी प्रोवाइड किया जाता है। सो बेसिकली व्हाट इज़ अ प्रेफरेंस शेयर? प्रेफरेंस शेयर इज़ अ शेयर विच इन्जॉयज़ द प्रेफरेंशियल राइट, नंबर वन, फिक्स रेट ऑफ द डिविडेंड बिफोर द पेमेंट ऑफ द इक्विटी शेयर, नंबर टू, रिटर्न ऑन ऑफ कैपिटल ऑन द वाइंडिंग ऑफ द कंपनी बिफोर द इक्विटी शेयर होल्डर, नंबर सेकेंड इज़ द इक्विटी शेयर। यू नो वॉट इज़ द इक्विटी शेयर? इक्विटी शेयर मीन्स एक ऐसा शेयर जिसको खरीदने के बाद हम कंपनी के क्या बन जाते हैं, ओनर बन जाते हैं। सो अकॉर्डिंग टू सेक्शन 2 सब सेक्शन 68 ऑफ द कंपनीज एक्ट 2013, एन इक्विटी शेयर इज अ शेयर विच इज़ नॉट अ प्रेफरेंस शेयर। बहुत ही अच्छी और काफ़ी फेमस डेफिनेशन है विच आर गिवन इन द कंपनीज एक्ट 2013, दैट इक्विटी शेयर इज अ शेयर विच इज़ नॉट अ प्रेफरेंस शेयर। यानी इक्विटी शेयर एक ऐसा शेयर है जो प्रेफरेंस शेयर नहीं होता, यानी कि इस पर कोई भी प्रेफरेंशियल राइट्स नहीं मिलता। दीज आर नॉर्मली रिस्क बेयरिंग शेयर, यानी इस शेयर पे रिस्क ज़्यादा होता है, और यू नो वेरी वेल प्रॉफिट इज़ द रिवॉर्ड ऑफ द रिस्क। यानी जहाँ रिस्क सबसे ज़्यादा होगा वहाँ सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होगा, यानी हाई रिस्क एंड हाई प्रॉफिट। सो इक्विटी शेयर में रिस्क ज़्यादा है, रिटर्न भी ज़्यादा है। इट मीन्स डेट ऑन दिस शेयर डिविडेंड इज ऑनली पेड वैन द प्रॉफिट आर लेफ्ट आफ्टर द पेमेंट ऑफ द फिक्स डिविडेंड ऑन द प्रेफरेंस शेयर। पहली बात यह है कि इक्विटी शेयर पर डिविडेंड तभी मिलता है और उतना ही मिलता है जितना प्रेफरेंस शेयर को डिविडेंड देने के बाद बचता है। यानी यू नो सबसे पहले हम डिबेंचर्स होल्डर को इंटरेस्ट देते हैं, फिर हम प्रेफरेंस शेयर होल्डर को फिक्स रेट ऑफ डिविडेंड देते हैं, उसके बाद अगर कुछ पैसा बचा होता है तभी हम जाके इक्विटी शेयर होल्डर्स को डिविडेंड प्रोवाइड करते हैं। नंबर सेकेंड इसमें लिखा है, इफ़ इन अ पर्टिकुलर ईयर देर आर नो प्रॉफिट और इनसफिशेंट प्रॉफिट, नो डिविडेंड विल बी पेड ऑन दिस शेयर, और इफ़ देर इज़ अ मोर प्रॉफिट इन अ पर्टिकुलर ईयर दे गेट अ हायर रेट ऑफ डिविडेंड। दोनों बातें हैं, जब प्रॉफिट सफिशेंट नहीं होता है तो इनको कोई डिविडेंड नहीं दिया जाता है, और जब प्रॉफिट बहुत ज़्यादा होता है तो ज़्यादा ये प्रॉफिट इन्जॉय करते हैं। एज रिगार्ड रिटर्न ऑफ कैपिटल एट द टाइम ऑफ वाइंडिंग अप, यानी जब हम रिटर्न ऑफ कैपिटल की बात करते हैं तो वाइंडिंग अप के टाइम, एट द टाइम ऑफ द वाइंडिंग अप, इक्विटी कैपिटल इज रिटर्न ओनली व्हेन प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इज रिटर्न इन फुल। यानी जब कंपनी बंद होती है, जब लिक्विडेट होती है, वाइंडिंग अप होता है, तो इन दिस केस ऑफ द लिक्विडेशन ऑफ द कंपनी, फर्स्ट ऑफ ऑल वी रिटर्न द मनी टू द डिबेंचर होल्डर, देयर आफ्टर वी रिफंड द मनी टू द प्रेफरेंस शेयर, और जब पूरा पेमेंट हो जाता है उसके बाद एट द एंड ऑफ द पेमेंट टू द ऑल द पार्टीज, इक्विटी शेयर होल्डर रिफंडेड बाय द कंपनी। अगर कुछ नहीं बचता तो उनको कुछ नहीं मिलता है। बट ये तो है नेगेटिव पॉइंट, बट सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट पॉइंट एंड वेरी पॉजिटिव पॉइंट रिलेटेड टू द कंपनी इज डैट, द नंबर वन इज इक्विटी शेयर होल्डर, यानी जो इक्विटी शेयर्स को परचेस करता है वो उनको वोटिंग राइट्स भी मिलता है। द इक्विटी शेयर होल्डर कंट्रोल द अफेयर्स ऑफ द कंपनी, वो कंपनी के सारी चीज़ें कंट्रोल करते हैं, कंपनी के मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करते हैं, एज वेल एज इन्जॉय द वोटिंग राइट्स। इनको वोटिंग राइट्स भी मिलता है, किसी काम में या किसी भी डिसीजन में अपना वोट देने का भी इनके पास अधिकार होता है। अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट 2013, इक्विटी शेयर कैपिटल मे बी विद द वोटिंग राइट्स और विद डिफरेंशियल राइट एज टू वोटिंग डिविडेंड और अदरवाइज इन अकॉर्डिंग विद द सच रूल्स एंड सब्जेक्ट टू द सच कंडीशन एज मे प्रिस्क्राइब। यानी इनको जो भी राइट्स मिलती हैं, ड्यूटीज मिलती हैं, वो ऑलरेडी कंपनीज के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में काफ़ी अच्छे ढंग से एक्सप्लेन होती हैं। सो डिफरेंस बिटवीन द प्रेफरेंस एंड इक्विटी शेयर विल डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो। टुडे फर्स्ट ऑफ ऑल वी कंक्लूड ऑल द टॉपिक्स। टुडे वी discussed a lots of topic of the company. First of all, we discussed the one person company, what are the requirements of the one person company, and what are the condition when one person company can be converted into the private company and public company, as well as we discussed the concept and meaning of the share, and as well as the definition of the share given in the Companies Act 2013. What is share? Company is capital divided into the small parts, and these parts is known as a share. And what is a share capital? Money received on the share is known as a share capital. And also we discussed the two important types of the share. You know very well, according to Companies Act 2013, there are basically two types of the share: preference share and equity share. Preference share are those share which enjoys the preferential rights, that is a payment of dividend at fixed rate,
एंड रेट ऑफ रिटर्न ऑन कैपिटल कैपिटल ऑन वाइंडिंग ऑफ द कंपनी बिफोर द इक्विटी शेयर. एन इक्विटी शेयर आर दो शेयर विच इज नॉट अ प्रेफरेंस शेयर. ओके, सो आई होप टुडे वी अंडरस्टैंड ऑन ऑल द कॉन्सेप्ट वेरी इजली. If you have any doubts or suggestion regarding this video, please ask me in the online classes as well as in the WhatsApp group. Aaj ke liye itna hi. Thank you. Thanks a lot.